हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल स्टार मेडिसिन पे। तो दोस्तों, आज हम बात करते हैं वेपरो विक्स के बारे में। और ये काफ़ी शानदार विक्स होता है दोस्तों, और इसके जो फ़ायदे हैं हम आपको बताएंगे। और ये दोस्तों, आप ये देख सकते हैं, कुल जो रेट इस पर 22 रुपये का है। वो काफ़ी सस्ता होता है दोस्तों ये, ख़ास करके अब जैसे कि सर्दियों का मौसम चल रहा है, तो ऐसे में हमें नज़ला या जुकाम वगैरह, ये छींके आना, ये नाक बहना, या सीने में दर्द या सिर में दर्द वगैरह, या साए साए रहना, बच्चों को या बड़ों को ठंड के कारण जो है फेफड़े में इन्फेक्शन हो जाता है, तो साए साए हो जाती है, नमूनिया हो जाता है। तो ऐसे में दोस्तों, आपको छींके वगैरह अगर या ज़्यादा आती हैं, तो ये आप अपने सीने पे लगा के थोड़ी देर मसले, या नाक पे आप लगा सकते हैं। और माथे में अगर आपके दर्द वगैरह हो जाए तो उस पर भी आप लगा सकते हैं। और दोस्तों, आप अगर रात को इसे लगा के सीने से सोते हैं तो आपकी ठंड दूर होगी। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी